नमस्कार दोस्तों। इस प्रोग्राम में हम आपको बताने जा रहे हैं ओसीवम सैंक्टम दवा के बारे में। इसका हिंदी नाम काली तुलसी है। काली तुलसी श्लेष्मा नाशक, कफ निकालने और ज्वर निवारक है। सफ़ेद तुलसी में श्लेष्मा नाशक गुण कम होने पर भी वायु नाशक गुण अधिक है। तुलसी हिचकी, पार्श्व वेदना व विष दोष नाशक है। वात श्लेष्मा नाशक, पित्तवर्धक और दुर्गंध हारक है। पीने के 2-1 घंटा पहले 1 गिलास जल में 3-4 तुलसी की पत्ती डालकर उस जल को पीने से जल का सारा दोष दूर होता व श्लेष्मा, सर्दी, खांसी घटती है। काली तुलसी का मूल थोड़ी मात्रा में पान के साथ चबाकर खाने से वीर्य स्तंभन होता है। स्वप्न दोष व शुक्र दोष दूर करने के लिए आज इंच परिमाण में मूल सप्ताह में 2-3 दिन सेवन करना चाहिए। उक्त मूल शरीर के में धारण करने से वज्राघात का भय दूर होता है। ध्वजभंग के रोगी को नित्य 1 रत्ती तुलसी का मूल घृत के साथ सेवन करने से रोग दूर होता है। तुलसी बीज जल में भिगाकर उसे हिलाते डुलाते जब लसदार हो तो शुक्र मेह में पिलावें। स्पर्माटोरिया में फुसफुस व श्लेष्मा व कफ रोग में तुलसी गोल मिर्च के साथ प्रयोग करना चाहिए। साधारणतः लक्षण हम आपको बता रहे हैं, इन लक्षणों में इसका प्रयोग किया जाता है। हर प्रकार के इन्फ्लुएंजा, ज्वर, तंद्रा व सुस्तीमय का अभाव, ब्रांकाइटिस के साथ ज्वर, मुख में बदबू, मुख में नासूर व होठ के भीतर खूब छोटे छोटे घाव, शिशुओं के उदरामय के साथ मुख में घाव, जीभ चमकीले रंग की अथवा जीभ का अगला भाग व बगल लाल, मूल व बीज का हिस्सा मैल से ढका, दोनों होठ खूब घने लाल रंग के, जीभ में घाव। जीभ के उक्त लक्षण में इन्फ्लुएंजा या प्रायः हर प्रकार के रोग में लाभदायक है। गले में दर्द, घूंट निकलने में, खांसने में, टांसिल बढ़ा हुआ, स्वरभंग, पेट फूलना, मुख में जल भर आना, हिचकी, डकार, पेट गड़गड़ाना, बहुत बार दस्त होने पर भी पेट फूलना, पेट भार लगना, पेट में दर्द, दबाने पर दर्द, पेट की गड़बड़ी के साथ ज्वर, शिशुओं के ज्वर में ज्वर के साथ बदबूदार पखाना, बदबूदार दस्त के साथ शिशु के मुख में घाव, स्तनपान न कर सकना, पुराना खूनशुदा आंव, सर्दी, ज्वर, छाती में दोष के साथ पेट का दोष, पेशाब करते समय बार बार हाजत, अनजान में पेशाब होना, पेशाब में श्लेष्मा रहना, पेशाब के बाद दूषित स्त्राव, बदबूदार स्त्राव, सड़ा स्त्राव बहुत दिनों तक रहता है, पेशाब के बाद अत्यधिक रक्तस्राव, हर प्रकार के प्रदर, योनि से सफ़ेद पीला श्लेष्मा युक्त पीप की तरह, मछली धुले जल की तरह नाना प्रकार का सड़ा स्त्राव निकलना, छाती साए साए अथवा घड़घड़ाना, छाती में दर्द, तेज सांस, सोने में असमर्थता, दमा के साथ ज्वर, अल्प आयु के शिशुओं का दमा और सर्दी, खांसी, ज्वर, ब्रांकाइटिस व ब्रांकोनिमोनिया, काली खांसी, प्लूरसी का दर्द व पार्श्व वेदना इत्यादि में इस दवा का प्रयोग किया जाता है। तो ये काली तुलसी से बनी इस दवा के बारे में हमने कहा आज आप लोगों को बता दें। इसका मदर टिंचर यानी कि क्यू 3x, 6x और 30 पोटेंसी काम करती है। तो शुभकामनाओं के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में।